यहाँ पे दर्द होता है? ये बताइएगा। ये नहीं हुआ, जो लेस कर रहे हैं हाँ, ना हाँ। उसका दर्द है, मेरे बॉडी में नहीं है। ओके, लूज छोड़ दीजिए, लूज छोड़िए। लूज छोड़िए, लंबी सांस लीजिए, सांस छोड़िए, लूज छोड़िए, लूज छोड़िए। सांस नहीं ले। एक मिनट रिलैक्स रहिए ना। लंबी सांस लीजिए, सांस छोड़िए, लंबी सांस लीजिए, सांस छोड़िए, रिलैक्स। लंबी सांस लीजिए, सांस छोड़िए, लंबी सांस लीजिए, सांस छोड़िए, लंबी सांस लीजिए, सांस छोड़िए। साइड कर लीजिए मेरे तरफ, मेरे तरफ। बहुत बजा है। करने दीजिए सर, उसके बाद देखिए आप बताइएगा कि कैसा महसूस हो रहा है। इसको पकड़ रखिए, नीचे वाला का सीधा, ये का सीधा। लंबी सांस लीजिए, सांस छोड़िए। ये ठीक है, हाँ, ऐसे रखिएगा, इसको पकड़ के रखिएगा। टेक इट ए ब्रेथ, ब्रेथ आउट। सीधा होइए, ऐसे और ऊपर हो जाए थोड़ा। फंक्शनल सॉर्टिंग देखिए इधर, दिख रहा है आप लोगों को कुछ? ये पैर छोटा, ये बड़ा है।